हेलो लिटिल फ्रेंड्स, आप लोगों को आज हम दिखाऊंगा सारे एनिमल्स। देखो कितना सारे एनिमल्स, लेकिन आप लोगों का मैं नाम नहीं बताऊंगा, आप लोगों को बताना पड़ेगा, ठीक है ना। देखो कितना सारे एनिमल्स लेके आया, ये एनिमल्स को दिखाऊंगा मैं, ठीक है ना। देखो देखो क्या है, आप लोगों को नाम बताना पड़ेगा, हम सिर्फ दिखाएंगे, ठीक है ना। मैं दिखाऊंगा, आप लोगों को नाम बताना पड़ेगा। वाओ, दो नो दो, 2 3 4, आप लोगों को नाम बताना पड़ेगा, हम दिखाएंगे। 5 6 7 8, ओ सॉरी गिर गया, एक तो छोटा है। इतना सारे दिखाऊंगा, देखो ये तो बड़ा है। इतना सारे देखो, इतना सारे। आप लोगों को इन एनिमल्स का नाम सबको मालूम है, आप लोगों को बताना पड़ेगा कितना सारे एनिमल्स का नाम। मेरे को तो नाम मालूम नहीं है, इतना सारे आप लोगों को बताना पड़ेगा, ठीक है ना। दस लोग देखो कितना सारे, वाह कितना सारे एनिमल्स, कितना सारे एनिमल्स, इतना सारे एनिमल्स, कितना सारे एनिमल्स। आपका नाम पता है इन एनिमल्स को? आपका नाम पता है तो ठीक है, एक एक करके नाम बोलना है, ठीक है। आगे पहले छाजा लेता हूँ, इसका बाद नाम बोलना है। ओ और एक है, देखो कितना सारे एनिमल्स, एक एक करके देखो आप लोग, कितना सारे एनिमल्स काउंट करता है। 1 2 3 4 5 6 7 8, सॉरी 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, 20 एनिमल है यहाँ पर, 20 एनिमल्स है। देखो कितना सारे एनिमल्स पड़ा हुआ है, आप लोगों को पता है इसका नाम। और यहाँ पर तो हमारा तो खेलना होना भी है, लेकिन नया एनिमल्स लेके आया, कितना सारे एनिमल्स है। वाओ वेरी नाइस। इन लोगों को तो इसको तो खाना देना पड़ता है, ठीक है ना। फ्रेंड्स, आप लोग प्लीज़ हमारा चैनल लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और हमारा नया नया खिलौना देखते रहो, ठीक है ना दोस्त। फ्रेंड्स, लिटिल फ्रेंड्स, सब लोग देखो हमारा खिलौना, देखो और खेलते रहो। और आप लोग हमारा खिलौना इधर खेलना चाहते हो तो हमारा चैनल लाइक करो और सब्सक्राइब करो, और हमारा पास चलाओ और खिलौना से खेलो, ठीक है ना दोस्त। हमारा इधर छोटा लिटिल फ्रेंड्स नहीं है खेलने के लिए, हम लोग खुद खेलता हो। आप लोग को खिलौना है तो चलाओ हमारे इधर। देखो कितना सारे, अच्छा लगता है ना, मेरा तो अच्छा लगता है। वाह कितना सारे खिलौना है। हमारा एक लिटिल फ्रेंड्स आ रहा है खिलौनों के नाम बोलने के लिए, आएगा। अरे देखो तुमका पता है, आपका पता है इसका नाम? हाँ बोलो, इसका नाम क्या है? क्या? ये गंडार, गंडार है। हाँ, ये बल्लिक है, हाँ, और ये सिंह। सिंह का मतलब लायन है,
लायन है ना। हाँ। और वो हाथी हाथी का इंग्लिश में क्या बोलता है? एलिफेंट एलिफेंट। वाओ। এটা গোট गोट गोट। এটা এলিফ্যান্ট এটা एलिफेंट। এটা শুকর शुकुर शुकुर को इंग्लिश में क्या बोलता है? পিগ पीक। यस। और ये गोड এইছে কি उसको क्या बोलता है? हमारा भी मालूम नहीं है ना। ठीक है, वो छोड़ दो। दूसरा दूसरा ये बोलो, ये क्या है? वो गिर गया। हाँ। ये वो क्या है? लायन है, लायन। और वो গোট गोट नहीं है, वो गोट है ना। है हाँ गोट है, वो दूसरा कलर का। গোট वो भी गोट। ये एलिफेंट छोटा बच्चा छोटा बच्चा एलिफेंट का बच्चा है ना, लिटिल एलिफेंट। अरे ऊँट ऊँट। ऊँट को क्या बोलता है? मालूम नहीं है ना। ठीक है, छोड़ दो। और वो ये गंडर गंडर। और ये एलिफेंट एलिफेंट। और ये এটা ऊँट। ऊँट है ना। है ये भी गंडर है, ये भी गंडर है, लेकिन ये ये गंडर ही नहीं है ओ सॉरी, ये तो ऊँट है। इसका चोक खुल गया है खुल गया है ना। চোখ আছে और ये देखो, ये शेर है। शेर शेर का मतलब टाइगर है ना। टाइगर का ये नहीं है। देखो यहाँ पर लायन हाँ। वो कितना सारे खिलौना हमारे लिटिल फ्रेंड्स आ गए खेलने के लिए। देखो कितना सारे खिलौना लेके आया। ठीक है ना दोस्त। ठीक है, बाय। हमारे चैनल देखते रहो और प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दो। ओके बाय।